السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: بينما نحن عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاء رجل شديد بياض الثياب وشديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. الأخ رواه مسلم في كتاب الإيمان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما آمين. اللهم رب زدني علما آمين. تمام تعریف اس اللہ کے لیے جو ساری دنیا کا مالک ہے اور پیدا کرنے والا ہے. حمد و ثنا کے بعد درود و سلام نازل اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی وسلم مبارک علیہ. سامعین، آج کے اس پروگرام کے اندر جس موضوع کے تعلق سے بات کروں گا وہ ایک حدیث جس کے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح مسلم کے اندر کتاب الایمان کے اندر نقل کیا ہے، جو حدیث جبرائیل کے نام سے مشہور ہے. یعنی وہ حدیث جسے حدیث جبرائیل کہا جاتا ہے. اس حدیث کے اندر جبرائیل امین اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے انسانی شکل میں اور آپ سے کچھ سوال کیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ جواب دیے. حقیقت میں جبرائیل امین جو آئے تھے وہ امت کو دین سکھانے آئے تھے. اور حقیقت یہ ہے، یہ دنیا کی زندگی جو اللہ نے ہمیں دی ہے اس میں انسان کو دین سیکھتے رہنا چاہیے. وقت کا تقاضا یہ ہے کہ آدمی کا جتنا وقت ہو سکے اللہ رب العالمین کے راستے میں خرچ کرے، آدمی جو ہے دین پر چلے، دین کے احکامات پہ عمل کرنے کی کوشش کرے، صحیح دین کو حاصل کرے. دین ہے کیا چیز، اسلام ہے کیا چیز، ایمان ہے کیا چیز، احسان کیا چیز ہے. جبرائیل امین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آپ سے کچھ سوالات کیے، اور جبرائیل امین کے ان سوالات کے جواب جو اللہ کے نبی نے دیے وہ آپ انشاءاللہ سنیں گے. اور یہ کہہ لیجئے ان سوالات کے اندر مکمل اسلام کا نچوڑ موجود ہے. اسلام کیا ہے، ایمان کیا ہے، احسان کیا ہے، جبرائیل امین نے تینوں چیزوں کو اپنے سوالات کے اندر پرویا اور اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سوال کے جواب دیے. اس سے پہلے کہ موضوع کی وضاحت کروں، حدیث کی طرف آؤں، بھائیو یہ دنیا کی زندگی جس پہ ہم زندگی گزار رہے ہیں اس کے حالات بڑے نازک ہیں. ضرورت ہے کہ ہم دین کی طرف جھکیں، اسلام کی طرف آئیں، بچوں کے اندر دینداری پیدا کریں، بچوں کو نماز کی نصیحتیں کریں، تلقین کریں. وقت بڑا مختصر ہے دنیا کے اندر، کب کس کا آ جائے کچھ نہیں پتہ ہے. اس لیے دنیا کی رونق کو چھوڑیے اور اسلام نے جو ہمیں حکم دیا ہے، اسلام نے جو ہمیں سکھایا ہے بتایا ہے، ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں. کیونکہ ہمارا مقصد وہی ہے اصل دنیا میں آنے کا، اللہ کی عبادت، اس کو راضی کرنا، اس کی رضامندی، اور اس کے بعد دنیا سے راضی خوشی، اللہ کو منا کے رب کو راضی کر کے دنیا سے چلے جانا، یہ بہت بڑی کامیابی ہے. اگر دنیا کی رونق کے اندر پھنسو گے
बसने की कोशिश करोगे तो अल्लाह को भूल जाओगे, नमाज़ें छोड़ दोगे, जो अल्लाह की अहकाम है उनको छोड़ दोगे आप, और दुनिया की रौनक में रच कर बस कर इसी के हो जाओगे और नुकसान में पड़ जाओगे। ये हदीस पाक जो मैंने आपके सामने पढ़ी है इंशाअल्लाह आपको बताएगी कि एक इंसान की ज़िंदगी कैसी होनी चाहिए, एक इंसान को किस तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। हज़रत यहया बिन मावर यामर कहते हैं कि हम एक मरतबा हज के इरादे से निकले, मैं था और मेरे साथ में हुमैद बिन इब्न अब्दुल रहमान भी थे। हमारी मुलाकात बसरा के अंदर एक आदमी से हुई, माबद जोहनी से। अभी हदीस का टुकड़ा है ये भी। तो माबद जोहनी जो है वो तकदीर का इनकारी था, वो तकदीर को नहीं मानता था। तकदीर आप जानते हैं क्या होती है, आपकी तकदीर में जो लिखा है वो आपको मिल के रहेगा। आपकी मौत कहाँ पे आएगी, आप क्या कमाएंगे, क्या खाएंगे, ये सारी चीज़ें इंसान की तकदीर में लिखी हुई है। तो ये कहते हैं दोनों इंसान, सबसे पहला आदमी जिसने तकदीर का इनकार किया वो माबद जोहनी था जो बसरा के अंदर था। हम हज के इरादे से आए तो हमने सोचा हम अल्लाह के रसूल के किसी साहबी से मुलाकात करें, काश हमें कोई साहबी मिल जाए ताकि हम तकदीर के बारे में पूछे, तकदीर का मसला क्या है। अभी हम यही सोच रहे थे कि हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा मस्जिद में दाखिल होते हुए उनसे मुलाकात हो गई। हज़रत अब्दुल्लाह से मुलाकात की, वो कहा कि अब्दुल्लाह बसरा के अंदर हमारी मुलाकात एक आदमी से हुई जो तकदीर का इनकार कर रहा था, वो कुरान पढ़ते हैं और कुरान को बहुत अच्छा पढ़ते हैं, इल्म भी हासिल करते हैं, लेकिन तकदीर को मना करते हैं कि तकदीर कोई चीज़ नहीं है, सब कुछ दुनिया में अपने आप होता है, ऑटोमेटिक होता है, कोई निज़ाम चलाने वाला नहीं, कोई निज़ाम बनाने वाला नहीं, उसका ये अकीदा है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर ने कहा मैं उससे बरी हूँ और वो मुझसे बरी है, जब तुम जाओ उससे मुलाकात करना तो कहना कि हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर तुमसे बेजार है, तुमसे नाराज़ है, तुमसे बरी है, तुम ऐसी बात कहते हो जो अल्लाह के नबी ने नहीं कही। उसके बाद हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर कहते हैं मुझसे मेरे वालिद हज़रत उमर ने बयान किया। अब हदीस की स्टार्टिंग होगी। तो मालूम ये हुआ कि सबसे पहले जिस आदमी ने तकदीर का इनकार किया वो माबद जोहनी था जो बसरा के अंदर रहता था, ये आदमी तकदीर का मुनकिर था। अब अब्दुल्लाह इब्न उमर कहते हैं कि मुझसे मेरे वालिद हज़रत उमर बिन ख़त्ताब ने बयान किया, कहते कि अल्लाह के रसूल के पास बैठे हुए थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इज़ तना अलैना रजुल, अचानक एक आदमी हमारे पास आया, शदीद बयाज़ सियाब, उसके कपड़े बिल्कुल सफ़ेद थे, आदमी कौन है हमें नहीं पता, ना तो वो मक्का का था ना मदीने का रहने वाला था, शदीद शवाद शार, उसके बाद बिल्कुल सियाहते काने थे, नया युवा अली है असर उस सफ़र, आदमी कौन है, एक आदमी बड़ी दूर से चल के आ रहा है, बाल भी पका गंदा नहीं है, कपड़ों पर भी मेल कुचेल नहीं है और उसके ऊपर सफ़र के निशानात भी नहीं है। वना यारिफ़ु मिन्ना अहदुन, सहाबी कहते हैं हज़रत उमर, और हम में से कोई आदमी उसको पहचानता भी नहीं है कौन ये इंसान, आखिर कहाँ से आया हुआ है ये आदमी, आज तक हमने कभी इसको देखा नहीं, इसकी पहचान क्या है, सहाबा ये सोच रहे हैं। उसके बाद सफ़ों को चीरता हुआ अल्लाह के नबी के पास पहुँचा, फ़ासन हत्ता जगह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहाँ तक कि अल्लाह के रसूल के पास आके बैठ गया, फ़ासनद रुकबतई है ना रुकबतई है, अपने घुटने को अल्लाह के नबी के घुटने से मिला दिया। जाहिर सी बात है सहाबा का मजमा लगा हुआ है, सहाबा इकराम बैठे हुए हैं बड़े अदब से अल्लाह के रसूल के पास, एक आदमी आता है मुसाफिर, अजनबी मुसाफिर है कोई पहचानता भी नहीं है, सहाबा इकराम को चीरता हुआ अल्लाह के रसूल के पास पहुंचा और अपने घुटने को अल्लाह के नबी के घुटने से चिपका दिया, वज़अ कफ़ै है अला फ़ख़्ज़ै है, और अपनी हथेलियों को अल्लाह के रसूल के कानों पर रख दिया इस तरह से, फ़क़ाला कहने लगा
या मोहम्मद, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अखबिरनी अन इस्लाम, इस्लाम क्या है मुझे बताइए आप, इस्लाम की डेफिनेशन क्या है, इस्लाम का परिचय क्या है, इस्लाम का तारुफ क्या है मुझे बताइए आप। साहबा कहते हैं अजनबी आदमी, अल्लाह के रसूल के घुटने से घुटना भी ना दिया, ये एक अंदाज था बैठने का अदब से, और अपनी हथेलियों को अल्लाह के रसूल के गानों पे रख दिया इस तरह, ताकि नबी का तवज्जो, नबी की तवज्जो उस आदमी की तरफ बने रहे। वक़ाल या मोहम्मद अखबिरनी अनिल इस्लाम, ए अल्लाह के नबी मुझे इस्लाम के बारे में खबर दीजिए। इस्लाम कहते किसे हैं, इस्लाम की डेफिनेशन क्या है, इस्लाम का तारुफ क्या है। सहाबा उसके मुंह को देख रहे हैं, सहाबा देख रहे हैं अजनबी आदमी अल्लाह के नबी से सवाल कर रहा है, पूछ रहा है अखबिरनी अनिल इस्लाम, इस्लाम बताइए क्या चीज़ है। मेरे भाइयों, आज इसी इस्लाम को हमें पहचानने की ज़रूरत है, इस्लाम क्या चीज़ है, इस्लाम है क्या चीज़, आज हमें इसको समझने की ज़रूरत है। इस्लाम कहता क्या है, इस्लाम क्या बताता है, क्या समझाता है, क्या सिखाता है। अल्लाह के नबी ने कहा अल इस्लामु अन तशहदा अन ला इलाहा इल्लल्लाह, इस्लाम ये है कि तू इस बात की गवाही दे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो तन्हा है या कहना है। दुनिया के अंदर किसी की इबादत की जाएगी तो अल्लाह की जाएगी, उसके सिवा किसी की नहीं की जाएगी। अगर दुनिया के अंदर कोई ज़ात पूजने के काबिल है तो अल्लाह की ज़ात है, उसके सिवा कोई नहीं। अगर ये पेशानी झुकेगी दुनिया में किसी के सामने तो अल्लाह के सामने झुकेगी, उसके सिवा किसी के सामने नहीं झुक सकती। मेरे भाइयों, ये हाथ उठेंगे दुआ के लिए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए उठेंगे, उसके सिवा किसी के लिए नहीं उठेंगे, क्योंकि अल्लाह के नबी ने फरमाया दुआ भी इबादत है। नबी फरमा रहे इस्लाम ये है कि तू इस बात की गवाही दे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो तन्हा या के नाय, वही इबादत के नायक है। जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया वमा खलक्तुम जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, और दुनिया के अंदर बसने वाले इंसानों, मैंने तुम्हें ए जिन्ना तो तुम्हें भी इंसानों तुम्हें भी अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। यानी दुनिया के अंदर इंसानों के जो आने का मकसद है वो एक अल्लाह की इबादत है। ए इंसान, जब तक तू दुनिया में रहेगा अल्लाह की इबादत करता रहेगा, अल्लाह को मानता रहेगा, जिसे अल्लाह ने कुरान मजीद में कहा सूरह हिज्र के अंदर फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वकुम मिनस साजिदीन, ऐ नबी अपने रब की तारीफ बयान करते रहिए, अपने रब की हमद बयान करते रहिए, उसकी पाकी बयान करते रहिए, उसकी तस्बीह बयान करते रहिए, वकुम मिनस साजिदीन, सजदे करने वालों में शामिल हो जाइए। वअबुद रब्बका, अपने रब की इबादत करते रहिए, अपने रब की पूजा करते रहिए, हत्ता याति यकन यकीन, यहाँ तक कि मौत तुम्हारे पास आ जाए। यानी अल्लाह ताला ये बताना चाहता है ए दुनिया के अंदर बसने वाले इंसानों, ओ लोगो मेरे बंदो, जब तक तुम दुनिया में रहोगे, जब तक तुम्हारे जिस्म में जान रहेगी, बॉडी के अंदर ताकत रहेगी, ये बॉडी सलामत रहेगी, तब तक तुम्हें हमारी इबादत करनी पड़ेगी, तब तक तुम्हें हमारे सामने झुकना पड़ेगा, तब तक तुम्हें हमसे मांगना पड़ेगा। अगर मुसीबत भी आती है, परेशानी भी आती है, तो उस रब को पुकारना होगा, उस रब से मांगना होगा। वो कहता है वइन यमसस्कन्ना हो बिजुग इन्फना काशिफना हो इन्ना हो, ऐ मेरे बंदे, अगर तुझे मुसीबत पहुंची दुनिया के अंदर, परेशानी आ गई तुझे, अगर तेरे पास मुसीबत के पहाड़ टूट पड़े, फना काशिफना हो, अल्लाह के सिवा कोई नहीं है जो उस मुसीबत को टाल सके, मुसीबत ख़त्म कर सके। इसी में रब ने फरमा दिया मैंने तुम्हें अपनी इबादत के लिए पैदा किया है, दुनिया के अंदर रहना है तो मेरी मानोगे, मेरी इबादत करोगे। अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं अन इस्लाम अन तशहदा अन ला इलाहा इल्लल्लाह, इस्लाम ये है कि तुम इस बात की गवाही दो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। व अन तशहदा अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अन मुहम्मद रसूलुल्लाह, और इस बात की गवाही दो कि अल्लाह के नबी जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, अंतिम नबी हैं, आखिरी नबी हैं। ये इकरार करना पड़ेगा कि नबी अकरम आखिरी नबी है, अंतिम नबी है, सबसे आखिर में आए दुनिया के अंदर, आपको अल्लाह ने नबी बना के भेजा, अंतिम संदेश का भी आप हैं, आपकी बातों पे अमल होगा, आपकी बातों पे अमल किया जाएगा, आपकी बातों को माना जाएगा। नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बात बता दें उन पर अमल करना होगा।
इस बात की गवाही दें कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। अल्लाह के रसूल के पास एक देहाती आया, कहने लगा ए अल्लाह के नबी, मेरा आपसे एक सवाल है, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, सवाल करना चाहता हूँ, मुझे बताइए अगर मैं इस बात की गवाही दूँ अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है वो तन्हा है या कहना है, और मैं ये भी मानता हूँ कि आप अल्लाह के रसूल अल्लाह के नबी हैं, और मैं पाँचों नमाजें पढ़ूँ, ज़कात भी दूँ, रमज़ान के रोज़े भी रखूँ और तरावी का भी एहतमाम करूँ, ए अल्लाह के नबी मैं कहाँ होऊंगा क़यामत के दिन, मेरा शुमार किन इंसानों के अंदर होगा। अल्लाह के नबी फरमाने लगे मिन सिद्दीकीन व शुहदा, ए फना इंसान क़यामत के दिन तेरा शुमार शहीदों के साथ में होगा, सच्चों के साथ में होगा, अल्लाह के नेक बंदों के साथ में तेरा शुमार क़यामत के दिन होगा। मेरे भाइयों बताना ये चाहता हूँ कि सबसे पहली जो चीज़ है इस्लाम के अंदर वो ये है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, वो तन्हा है या अकेला है। मेरे भाइयों आज दुनिया के अंदर उसी इस्लाम को पहचानने की ज़रूरत है, उसी इस्लाम को समझने की ज़रूरत है आज। और मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, आगे आप फरमाते हैं व तुकीम अस्सना, जिब्राईल ने सवाल किया, अल्लाह के नबी जवाब दे रहे हैं, जिब्राईल जो है इंसानी शक्ल में बैठे हुए हैं, नमाज कायम करना, नमाज अदा करना। मेरे प्यारे साथियों आज नमाज एक ऐसा अमन बन चुका है जिसको मुसलमान पढ़ने को तैयार नहीं है, मुसलमान अदा करने को तैयार नहीं है, जबकि अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी के अंदर कभी एक नमाज भी कज़ा नहीं की जानबूझकर, सारी ज़िंदगी नमाजें पढ़ते रहे, नमाज की पाबंदी करते रहे, यहाँ तक कि दुनिया के अंदर ऐसा भी वक्त आया कि अल्लाह के रसूल का दुनिया से जाने का वक्त है, अल्लाह के नबी बिस्तर पर लेटे हुए हैं, अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला आपके पास हैं, नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार पड़े हुए हैं, बीमारी की हालत है, कभी बेहोश हो जाते हैं, अम्मा आयशा आप पे दम कर गई हैं, सूरह फातिहा पढ़ती हैं, मुअव्वज़तन पढ़ती है, कुल आऊज़ु बिरब्बिल्फलक़, कुल आऊज़ु बिरब्बिन्नास पढ़ पढ़ के दम कर गई हैं। जब नबी की तबीयत ज़्यादा ख़राब हुई, अम्मा आयशा दम करके सूरतें पढ़ती हैं, अल्लाह के रसूल के हाथों पे थुतकारती हैं, फिर नबी के हाथों का आपके चेहरे पे मंगती हैं शायद बरकत से ठीक हो जाए। अल्लाह के नबी को होश आता है, नबी अकरम होश में आते हैं, अभी होश में नहीं थे, जैसे होश में आते हैं सहाबा का मजमा भी लगा होता है, सहाबा को बुलाते हैं, ये वसीयत करते हैं, नसीहत करते हैं, तनकीन करते हैं, अस्सना अस्सना, ओ मेरे सहाबा मेरे दुनिया से जाने के बाद नमाज की पाबंदी करना, नमाज का ख्याल रखना, मेरा दुनिया से जाने का वक्त आ चुका है, और लोगों मैं अपने अल्लाह से मुलाकात करने जा रहा हूँ, मैं दुनिया छोड़ के जा रहा हूँ, मेरा दुनिया से कूच करने का वक्त आ गया है। अल्लाह के नबी के आखिरी अय्याम में होश आता है तो सहाबा से कह रहे अस्सना अस्सना, ओ मेरे सहाबा मेरे दुनिया से जाने के बाद नमाज की पाबंदी करना, नमाज पढ़ना। मेरे प्यारे साथियों मेरी प्यारी माओं बहनों आज उसी नमाज को हम पढ़ने को तैयार नहीं है, मस्जिदें वीरान पड़ी हुई हैं, घरों के अंदर भी नमाज ही नहीं है, घर के अंदर भी नमाज़ें नहीं पढ़ी जा रही हैं, मुसलमान नमाज से दूर भागता हुआ नज़र आ रहा है। मेरे भाई अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं इस्लाम ये है व तुकीम अस्सला, नमाज को कायम करो, नमाज पढ़ो। नमाज किसी भी हाल में माफ़ नहीं है। हज़रत इमरान बिन हुसैन अल्लाह के रसूल के पास आए, कहिया रसूलुल्लाह मुझे बवासीर की बीमारी है, और आप जानते हैं बवासीर क्या होती है बताने की ज़रूरत नहीं है, मैं नमाज कैसे पढ़ूँ, कहा कि संग कायमा नमाज खड़े होके पढ़, फ़ैंगम तस्तदे, अगर तेरे अंदर खड़े होने की ताकत नहीं है तो खड़े होके नमाज नहीं पढ़ सकता, फ़कायदा ऐ मेरे प्यारे साथी बैठ के नमाज पढ़, वइन्नम तस्तति, अगर तेरे अंदर बैठ के भी नमाज पढ़ने की ताकत नहीं है, फ़ाना जुनुबिन, तो अपने पहलू के बल लेट के नमाज पढ़ने। लेकिन अल्लाह के नबी ने नमाज की माफ़ी नहीं फरमाई, अल्लाह के नबी ने ये नहीं कहा ऐ मेरे प्यारे साथी तुझे बवासीर की बीमारी है, बड़ी तकलीफ हो गई होगी, बड़ी परेशानी हो गई होगी, जाओ मैंने तुमसे नमाज को माफ़ किया, जब तुम ठीक हो जाए बाद में नमाज पढ़ गए। अल्लाह के नबी ने कहा नहीं नहीं, नमाज तो खड़े होके पढ़नी पड़ेगी, अगर खड़े होके नमाज नहीं पढ़ सकते बैठ के पढ़ोगे, बैठ के भी नहीं पढ़ सकते तो लेट के तुम्हें अदा करनी पड़ेगी। ये नमाज ऐसी इबादत है जो किसी भी हाल में माफ़ नहीं है।
आज मुसलमान उसी नमाज से भाग रहा है। मेरे भाइयों, ये नमाज नबी की आंखों की ठंडक है, ये नमाज इंसानों के चेहरे का नूर है, ये नमाज सब रोशनी है, ये नमाज कब्र में अजाब से बचाने वाली है, निजात दिलाने वाली है, ये नमाज क़यामत के दिन तुम सिरात पार करवाने वाली है। मुसलमानों, आज उसी नमाज से भाग रहे हो। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, व तुकीमुस्सना, इस नाम ये है कि तू नमाज कायम करे, व तूती ज़कात, इस नाम ये है कि तू ज़कात दे। आज ज़कात की पोजीशन क्या है? लोग बहाने बनाते हैं, बहाने तराशते हैं, ज़कात फर्ज हो गई, नहीं हमें फंगा साहब को देना है, फंगा का इतना बाकी है, अरे आप में पिंगोल भी तो है, वो बेच ले गई है, नहीं वो तो हमने बनाने के लिए लिया था, इरादा बदल दिया था बाद में। जिस ज़बान से कह रहे हो कि बदल दिया था इरादा, दिनों के हाल अल्लाह जानता है। वतूतिया ज़कात, ज़कात देनी पड़ेगी। आदमी ने पिंगोल ख़रीदा बेचने की नियत से, और वो इरादा ये था कि अभी ख़रीदा इंशाल्लाह बेच देंगे चंद दिनों के अंदर, लॉकडाउन आ गया, नहीं बेच पाए, दो साल बीत गए, ज़कात का क्या हुआ? ज़कात देनी पड़ेगी। उसकी कीमत कितनी है उसको देखिए, और उसका 2.5% आपको ज़कात में देना पड़ेगा उसका, क्योंकि आपने वो बेचने के इरादे से ख़रीदा है, प्रॉपर्टी है वो आपकी। तो अल्लाह के नबी ने कहा, वतूतिया ज़कात, तू ज़कात दे, इस नाम ये है। आज ज़कात का मसला हमारे नज़दीक क्या है? हम बहुत कमज़ोर हैं ज़कात के मामले के अंदर, ज़कात मुसलमानों तक पहुँचती ही नहीं है। कुछ अदा की, उसके बाद रफा दफा मसला। मेरे भाइयों, ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा किया, अल्लाह ने कुरान में क्या कहा है सूरह तौबा के अंदर, والذين يكنزون الذهب والفضة وما ينفقونها في سبيل الله, अल्लाह फरमाता है जो लोग सोने चांदी के ढेर बना के रखते हैं, माल को इकट्ठा कर लेते हैं, उनकी ज़कातें नहीं देते, ज़कात नहीं निकालते, जबकि ज़कात इस नाम का एक अहम रुकन है। वन नज़ीना यकनज़ून अज़्ज़हब वल फ़िज़्ज़ा वला युन्फ़िक़ूना फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में नहीं देते। फ़बशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, ऐ नबी, इनको बशारत दे दीजिए, खुशखबरी दे दीजिए दर्दनाक अज़ाब की। ये पैसा, ये सोना, ये चांदी जो इसको बचा रहे हैं, जमा कर रहे हैं, ये इनके लिए मुसीबत बन जाएगा, वबान बन जाएगा क़यामत के दिन। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, अल्लाह फरमा रहा है, यौमा युहमा अलैहा फ़ी नार जहन्नम, याद करो उस दिन को जिस दिन तुम्हें जहन्नम की आग के अंदर फेंका जाएगा और तुम्हें जहन्नम के अंदर तपाया जाएगा। इंसानों, जो ज़कात नहीं दिया करता दुनिया के अंदर, फतुकवा बिहा जिबाहुहुम व जुनूबुहुम व ज़ुहूरुहुम हाज़मा कनस्तुम लिअन्फुसिकुम फ़ज़ूक़ू मा कुंतुम तकनिज़ून, ए अल्लाह के बंदे, ये तेरा वो माल है, ये तेरा वो सोना चांदी है जो दुनिया के अंदर तूने जमा किया हुआ था, तूने इनकी ज़कात नहीं दी थी, तूने इस पैसे को सेव कर लिया था, बचा लिया था, आज इस पैसे को, इस सोने को, चांदी को अल्लाह रब्बुल आलमीन तपाएगा जहन्नम की आग के अंदर, उनसे तुम्हारे पहलुओं को, तुम्हारी पीठों को, तुम्हारी पेशानियों को दागा जाएगा, तुम्हें अजाब दिया जाएगा, और कहा जाएगा, हाज़मा कनस्तुम, ए बंदे, ये दुनिया के अंदर तेरा वो माल है जिसे तूने जमा किया हुआ था, जिसे तूने सेव करके रखा हुआ था, ये तेरा वही माल है। अल्लाह ताला जहन्नम की आग में तपा के तुम्हें सजाएं देगा इस माल के ज़रिए से। फ़ज़ूक़ू मा कुंतुम तकनिज़ून, और लोगो, अपने ख़जानों का मज़ा चखते रहो, अपने अज़ाब का मज़ा चखते रहो। तो इसलिए ज़कात हर हाल में देनी पड़ेगी। इसलिए सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाहु ताला ने कहा था, वल्लाहि लऔक़ातन्ना मन फ़र्रक़ बैन सलाति वज़्ज़का, अल्लाह की कसम, मैं उनसे जिहाद करूँगा, क़िताल करूँगा, जो नमाज तो पढ़ते हैं, ज़कात नहीं देते हैं, अगर उनके पास ज़कात की रस्सी है एक, मैं उनसे वो भी छीनूंगा। इसलिए मेरे भाइयों, ज़कात के अंदर सुस्ती बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। तो अल्लाह के नबी ने कहा, वतूतिया ज़कात, तुम ज़कात दो, ये इस नाम है। वतसूम रमज़ाना, रमज़ान के रोज़े रखो। मेरे भाइयों, रमज़ान का महीना भी आने वाला है, और मुझे तो बड़ा ताज्जुब हुआ कि लोग रमज़ान का महीना आने के बाद रमज़ान के रोज़े नहीं रखते। मैंने ऐसी ऐसी माएँ देखी, ऐसे ऐसे बाप देखे मैंने, जब मैंने उनसे पूछा, सवाल किया, आपके बच्चे जवान हट्टे कट्टे, रोज़ा क्यों नहीं रखते? अल्लाह के नबी जिब्राइल से कह रहे हैं,
चौथी चीज़ जो इस्लाम का जो रुकन है वह तसूम रमज़ान, रमज़ान के रोज़े रखना है। तो उन माओं का जवाब ये था, हमारे बच्चे सुबह सुबह काम पे जाते हैं, गर्मी का मौसम है, पसीने आते हैं, थक जाते हैं, प्यास महसूस होने लगती है, इसलिए मेरे बच्चे रोज़ा नहीं रखते। मेरे भाई जो बड़ा ताज्जुब होता है कि आज ऐसी माएँ भी जिंदा हैं समाज के अंदर, ऐसी माएँ भी मौजूद हैं, जबकि अल्लाह के नबी फरमाते हैं इस्लाम के रुकन के अंदर से रोज़ा एक अहम रुकन है जो किसी भी हाल में माफ़ नहीं है। इन्ना ये कि आप परेशानी के अंदर हो, आप बीमारी की हालत में हो, लेकिन बाद में आपको कज़ा देनी पड़ेगी। मेरे भाइयों, रमज़ान का महीना आता है, हट्टे कट्टे नौजवान सड़कों पे चलते हुए खाते पीते दिखाई देते हैं, अफसोस होता है कि ये मुसलमान कैसे हैं। इसलिए मैं कहता हूँ इस नाम को पहचानिए, इस नाम को पहचानने की ज़रूरत है मेरे भाइयों। अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं व तसूम रमज़ान, रमज़ान के रोज़े रखो। अल्लाह ने फरमाया या अय्युहन्नज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, ए ईमान वालों तुम पे रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए। कमा कुतिबा अलनज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअन्नकुम तत्तकून, जिस तरह तुमसे पहले के लोगों पे फ़र्ज़ किए गए थे। ए उम्मत ए मोहम्मद, या के लोगों ये मत समझना कि अल्लाह ने ये मुसीबत हम पे डाल दी, अल्लाह ने एक महीने रमज़ान के रोज़े का हुक्म हमें दिया, ऐसा नहीं है। तुमसे पहले जितनी उम्मतें गुजरी हैं सब पे रोज़े फ़र्ज थे। आज भी हर कौम के अंदर, हर समाज के अंदर ये रोज़े मौजूद हैं, किसी न किसी सूरत के अंदर ये बात है। किसी का रोज़ा किसी तरीके का होता है, किसी का किसी अंदाज का होता है। कोई खाता पीता नहीं है, कोई फ्रूट खाता है, कोई कुछ खाता है उसके अंदर, लेकिन रोज़ा उनका भी होता है उनके अकीदे के अतबार से। लेकिन हमारा जो रोज़ा होता है वो ये होता है, फजर में हम सेहरी खाते हैं और शाम तक भूखे प्यासे रहते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे यही मुतालबा किया है, अल्लाह ने हमें इसी बात का हुक्म दिया है, लअन्नकुम तत्तकून। ए इंसानों, ये रोज़ा जो आ रहा है, ये रमज़ान का महीना जो आया हुआ है, ये इसलिए आया ताकि तुम्हारे अंदर तकवा पैदा कर सके, तुम्हें अल्लाह का बना सके, तुम्हें मुत्तकी बना सके, परहेज़गार बना सके, अल्लाह से डरने वाला बना सके। ये रमज़ान जो आ रहा है ना, बड़ी अहम इबादत है ये, ये मामूली चीज़ नहीं है, मामूली महीना नहीं, बड़ा अहम महीना है ये। आप देखिएगा इस महीने के अंदर अभी क्या क्या मुसलमान करने वाला है। नौजवान हट्टे कट्टे रोज़ेदार नहीं, बेरोज़ेदार होते हैं वो, अफसोस होता है। अल्लाह के रसूल के ज़माने के अंदर 7 साल के बच्चे रोज़ा रखा करते थे। सहाबा कहते हैं उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो हदीस के रावी है, कि हमारे ज़माने के अंदर 7-7 साल के बच्चे रोज़े की हालत में होते थे। अल्लाह की कसम, गर्मी की तपिश, गर्मी की वजह से उनके होठों पर पपड़ियाँ जम जाती थी, लेकिन फिर भी वो बच्चे रोज़ा नहीं तोड़ते थे। तो नबी ने फरमाया व तसूम रमज़ाना, इस्लाम ये है कि तू रमज़ान के रोज़े रखे। और ये मैं बता दूँ आपके हदीस के ज़रिए से, रमज़ान कितना अहम महीना है, ये रमज़ान कितनी अहम इबादत है। वो अल्लाह के रसूल की हदीस, जब आप मिंबर पे चढ़ रहे थे तो आपने आमीन आमीन कहा था, सहाबा कहने लगे अल्लाह के नबी आज हमने आपसे एक ऐसा अमल देखा है जो हमने ज़िंदगी में कभी नहीं देखा। अल्लाह के नबी अब से पहले भी आप मिंबर पे चढ़े हैं, लेकिन आपने ज़िंदगी में कभी आमीन नहीं कहा। अल्लाह के नबी आज आमीन कहने की वजह क्या है, मसला क्या है, बात क्या है? जब आप पहली सीढ़ी पे चढ़े आपने आमीन कहा, दूसरी सीढ़ी पे कलम रखा आपने आमीन कहा, तीसरी पे चढ़े आपने आमीन कहा, तो तीनों के अंदर आपने बताया ऐ मेरे सहाबा मेरे पास जिब्राईल अमीन आए थे और उन्होंने मुझसे ये कहा है। ए अल्लाह के नबी, जो इंसान रमज़ान का महीना पाने, रमज़ान का महीना पाने के बाद, रमज़ान के रोज़े रखने के बाद अपने आप को जन्नती ना बना सके, अपनी माफ़ी ना करवा सके, अपनी मगफ़िरत ना करवा सके, बड़ा बदनसीब है वो आदमी, तो मैंने कहा आमीन। आगे आपने फरमाया बड़ा बदनसीब है वो इंसान जो अपने माँ बाप को पाए, या माँ बाप दोनों में से किसी एक को पाए, या दोनों को पाए, उनकी खिदमत करके अपने आप को जन्नती ना बना सके, बड़ा बदनसीब है वो भी इंसान, मैंने कहा आमीन। आपने फरमाया और बड़ा बदनसीब है वो इंसान जिसके सामने मेरा यानी मोहम्मद का जिक्र आए और वो मुझ पर दरूद ना पड़े, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कम से कम ना गाए, मैंने कहा आमीन। तो ये रमज़ान का महीना इतना अजीम महीना है, मुबारक महीना है, कि आदमी इस महीने को पाके जन्नती न बन सके तो बड़ा बदनसीब वो आदमी है। आगे आपने फरमाया
وَتَحُجَّ الْبَيْتِ، इस्लाम का पांचवा रुकन ये कि तू हज करे अगर नरबुलामीन ने तुझे वहाँ जाने की ताकत दी है। हज भी इस्लाम के अंदर एक ऐसी इबादत है जो इंसानों पर ताकत होने पे फ़र्ज होती है। ताकत क्या? आपके पास सबसे पहले पैसा होना चाहिए, उसके बाद आपकी बॉडी के अंदर दम होना चाहिए वहाँ जाने का, यानी आप बीमार ना हो, परेशान ना हो, आप वहाँ तक पहुँचने की ताकत रखते हो, और जो हज के अरकान हैं उनको भी अदा करने की ताकत रखते हो, तो आपको खाना काबा जाना चाहिए और आपको हज भी करना चाहिए। तो इस्लाम का पांचवा रुकन क्या है? बता हुज्जन बेटा, हज करना। हज के बारे में अल्लाह के नबी फरमाते हैं हज एक ऐसी इबादत है जो इंसान के अगले पिछले गुनाहों को माफ़ करवा देती है। बल्कि बुखारी में यहाँ तक आया है कि जब इंसान हज करने जाता है और हज से वापस आता है, लेकिन याद रखिए वो पैसा आपका जायज़ होना चाहिए, आपका पैसा मेहनत का होना चाहिए, उसके अंदर एक पाई भी हराम की नहीं होनी चाहिए, आपकी मेहनत की कमाई होनी चाहिए। तो बंदा जब वापस आता है अरब से हज करके, तो ऐसे आता है जैसे अभी अभी उसको उसकी माँ ने जन्म दिया हो, गुनाहों से ऐसे पाक होके आता है। सहाबा कहते हैं सवाल किया, अल्लाह के नबी ने जवाब दिया कौना यज्द को हो कौना सजग था, कहा कि आपने सच कहा। भाई मैं आपसे सवाल करूं, आप मुझे जवाब दें तो मैं चला जाऊंगा, मुतमिन होगा, कहा ठीक है। लेकिन नबी से सवाल किया, नबी ने सवाल का जवाब दिया, तो अब क्या कह रहा है? सजग था, आपने सही सही जवाब दिया, यानी सवाल का जवाब पता था उसको, उस आदमी को। फकामू साहबा कहते हैं अजीब ना, हमें ताज्जुब हुआ इस बात पर, यस अनहू व यसद्दिकहू, सवाल भी कर रहा है और सवाल का जवाब मिलने पर तस्दीक भी कर रहा है कि आपने सही जवाब दिया। फ़क़ाला अख़बिरनी अनिल ईमान, ईमान क्या है मुझे बताइए आप। क़ाला अल्लाह के नबी ने कहा अल ईमानु, ईमान ये है अन तूमिना बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि, ईमान ये है कि तू अल्लाह पर ईमान ला, अल्लाह का रब्बुल आलमीन अर्श के ऊपर मुस्तवी है, कैसे है वो हमें नहीं मालूम है, उसकी कैफियत क्या है, कंडीशन क्या है, पोजीशन क्या है, मेरे भाइयों हमें नहीं पता। आज मुसलमानों के अंदर बहुत सारे ऐसे मिल जाएंगे जो ये कहते हैं कि अल्लाह तआला ऐसे है ऐसे है, इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन की पोजीशन क्या है, कंडीशन क्या है, हम नहीं जानते, हमें नहीं पता। जब रब ने नहीं बताया तो हम कौन होते बताने वाले। नहीं सकम इस नहीं शे उनुस, जैसी कोई चीज़ नहीं है, वो कायनात के अंदर बेमिसल है, ना नज़ीर है, ना उसकी कोई मिसाल नहीं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं ईमान ये कि तो अल्लाह की ज़ात पर ईमान, अल्लाह को एक मान। इसकी मिसाल मैं आपको दे के समझाता हूँ। अल्लाह के नबी के पास एक साहबी आते हैं हज़रत मुआविया बिन हकम अस-सुनामी, ए अल्लाह के नबी मेरे पास एक बांदी है, मैं उसको आज़ाद करना चाहता हूँ। ए अल्लाह के नबी मेरे पास एक बांदी है, मैं उसको अल्लाह के रास्ते में आज़ाद करना चाहता हूँ, अल्लाह की रज़ा के लिए छोड़ना चाहता हूँ। अल्लाह के नबी ने कहा उसे मेरे पास लाइए, इतीनी बेहा, उस बच्ची को मेरे पास लेके आइए। हज़रत मुआविया उस बच्ची को अल्लाह के नबी के पास लाते हैं, अल्लाह के नबी कहते हैं ऐ बच्ची मुझे ये बता ऐन अल्लाह, अल्लाह की ज़ात कहाँ है, अल्लाह कहाँ है, तू क्या मानती है, अल्लाह के बारे में तेरा क्या ख्याल है। वो बच्ची कहने लगी फिस समा, ए अल्लाह के नबी अल्लाह की ज़ात आसमानों के अंदर है, वो अल्लाह आसमानों के अंदर मौजूद है, हम भी मानते हैं अल्लाह आसमानों के अंदर है, सातवें आसमान में अर्श के ऊपर है, अपनी कुर्सी पे मुस्तवी है, कैसे नहीं जानते नहीं पता है। उसके बाद अल्लाह के नबी ने बच्ची से कहा ऐ बच्ची मैं कौन हूँ। वो बच्ची कहने लगी वह अन्ना का रसूल, आप अन्ना के रसूल अन्ना के नबी हैं। अन्ना के नबी फरमाने लगे ऐ मेरे प्यारे साथी एतिखाफ इन्नहा मुमिना, इस बच्ची को आज़ाद कर दे, ये तो ईमानदार मोमिन औरत है। तो ईमान क्या है? इस बात की गवाही दो के इस बात पर ईमान रखो कि अल्लाह ताला मौजूद है, कैसे है किसी को नहीं पता। और मौजूद का माना क्या है? अल्लाह ताला अपने वजूद के एतबार से, अपनी ज़ात के एतबार से अर्श पर मौजूद है, अर्श के ऊपर मुस्तवी है। अर्रहमान अर्रशिस्तवा, सूरह तहा पढ़िए आप, सूरह नंबर 20। रहमान जो है अर्श पर मुस्तवी है,
यानी उसकी वो ज़ात के अतबार से अर्श पे मौजूद है, लेकिन उसका इल्म सारी दुनिया को घेरे हुए है। जो लोग ये कहते हैं कि अल्लाह कहना हर जगह मौजूद है, अपनी ज़ात के अतबार से, अपने वजूद के अतबार से ये अकीदा गलत अकीदा है। अल्लाह तआला अपनी ज़ात के अतबार से अर्श पे मौजूद है, उसका इल्म सारी दुनिया को घेरे हुए। दलील आयत कुर्सी, वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिया कुर्सीहू समावात वल अर्ज़, उसकी जो कुर्सी है उसने आसमान और ज़मीन की वसअत को घेरे हुए है। तुम उसके इल्म में से किसी चीज़ को इहाता नहीं कर सकते मगर जितना वो चाहे, उसका इल्म सारी चीज़ को घेरे हुए है, लेकिन वो ज़ात के अतबार से, वजूद के अतबार से अर्श के ऊपर है वो। ये हर मुसलमान का अकीदा होना चाहिए। जो लोग कहते हैं ना कण कण के अंदर अल्लाह मौजूद है, हर चीज़ में अल्लाह मौजूद है, ये कुफरी अकीदा है, शिर्की अकीदा है। ये अल्लाह ताला का इल्म हर जगह मौजूद है, वो अपने इल्म के अतबार से हर चीज़ को जानता है, समझता है, लेकिन वजूद के अतबार से अर्श पे मुस्तवी है वो। तो अल्लाह के नबी क्या कह रहे हैं, अन ईमान व अंतु में नबिन्ना, ईमान ये है कि तो अल्लाह पे ईमान लाए, व मलाइकते ही अल्लाह के फरिश्तों पे ईमान लाए। अल्लाह ने अपने नूर से बेशुमार फरिश्तों को पैदा किया है, हमारा ईमान और यकीन है। कुछ फरिश्ते नबियों के पास आते थे, हम मानते हैं। कुछ फरिश्ते को कब्ज़ करने आते हैं, हम ये भी मानते हैं, हमारा ईमान है। दो फरिश्ते किरामन का तेबीन हमारे साथ में रहते हैं, हमारा ये भी यकीन है। और रोज़ाना कुछ फरिश्ते असर की नमाज के अंदर, कुछ फरिश्ते फजर की नमाज में आते हैं, हमारा ये भी यकीन हदीस के अंदर मौजूद है। कुछ फरिश्ते अल्लाह ने बारिश के लिए मुतय्यन किए हुए हैं, कुछ फरिश्ते रोज़ी पहुँचाने के लिए मुतय्यन किए हुए हैं। कुछ फरिश्ते कब्र में कब्र की मिट्टी को फाड़ते हुए आते हैं, चीरते हुए आते हैं, मरने वाले को बिठाते हैं, सवाल करते हैं, मन रब्बो का मन नबीयो का मा दीनो का, हमारा ये भी यकीन है। 70,000 फरिश्ते से रोज़ाना खाना काबा के अंदर जो 7वें आसमान पे है, बेत मामूर जो आबाद घर है, जिसकी दीवार से टेक लगा के इब्राहिम अलैहिस्सलाम बैठे हुए थे जब अल्लाह के नबी को मेराज हुई थी, बेत मामू के अंदर रोज़ाना 70,000 फरिश्ते तवाफ़ करते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन का, उस घर का, और जिसकी बारी आ जा गई क़यामत तक उसकी बारी नहीं आएगी। ये हमारे ईमान और यकीन है, अल्लाह ने इतने फरिश्ते बनाए। अन ईमान व अंतू में न बिन्ना ही व मलाइकते ही, ईमान ये है कि तो अल्लाह पे ईमान लाए, अल्लाह को मान, फरिश्तों पे ईमान लगा, फरिश्ते मौजूद हैं। अल्लाह ने उनको जिम्मेदारियाँ सौंपी हैं, ड्यूटियाँ दी हैं, जिस अल्लाह ने कुरान में कहा है सूरह मुद्दसिर के अंदर, अलैहा 19, उस जहन्नम के ऊपर अल्लाह ने 19 फरिश्ते मुतय्यन किए हुए हैं। वो फरिश्ते बड़े खून खवार हैं, बड़े ज़बरदस्त हैं, बड़े ख़तरनाक हैं। अलैहा मलाइकतुन गिनादुन शिदादुन ला यासुनन्ना मा अमरहुम, अल्लाह फरमाता है सूरह तहरीम के अंदर, ओ लोगो वो फरिश्ते तो ऐसे गिनाजुन बड़े सख्त हैं, बड़े मजबूत हैं, शिदादुन ला यासुनन्ना मा अमरहुम, वो अपने रब के हुक्म की मुखालफत नहीं करते, उसकी नाफरमानी नहीं करते। वयफअलून मा युमरून, उनको जो हुक्म दिया जाता है वो कर गुजरते हैं। तो ईमान क्या है, ईमान ये है कि तू इस बात की गवाही, ईमान ये है कि तू अल्लाह पे ईमान ला और फरिश्ते पे ईमान ला। व कुतुबिही, अल्लाह की किताबों पर ईमान ला। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत दाऊद को ज़बूर दी, हमारा ईमान और यकीन है। हज़रत मूसा को तौरात दी, हमारा ईमान और यकीन है। हज़रत ईसा को इंजील दी, हमारा ये भी यकीन है। लेकिन आज तीनों किताबें दुनिया के अंदर अपनी असली हैनत में बाकी नहीं, हमारा ये भी यकीन है। किताबें तो आसमानी थी, जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी से कहा, ए नबी हमने इंजील हमने उतारी, हमने उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी नहीं ली। ऐ नबी तौरात भी हमने नाजिम की, हमने उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी नहीं ली। ऐ नबी जबूर भी हमने नाजिम की, उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी भी हमने नहीं ली। लेकिन ऐ नबी ये कुरान हमने उतारा है,
ये आसमानी किताब है अंग ईमान अन तुमिना बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही अंग आसमानी किताब पर ईमान लाओ ये कुरान भी आसमानी किताब है ऐ नबी ये कुरान हमने उतारा है इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी भी हमने ली है इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून ऐ नबी हमने कुरान को आसमान से उतारा है रमज़ान के महीने के अंदर शबे कदर के अंदर नौहे महफूज से एक साथ मुकम्मल कुरान पहले आसमान पर उतार दिया गया नाजिम कर दिया गया शब कदर के अंदर वहाँ से आहिस्ता आहिस्ता दुनिया के अंदर आता रहा व इन्ना लहू लहाफिज़ून ऐ नबी क़यामत तक इस कुरान की हिफाजत हम करेंगे दुनिया के अंदर कितने लोग इसकी मुखालफत करें बातिन चारों तरफ से इसको मिटाने के लिए आ जाए इसको मिटने नहीं देंगे इसको ख़त्म नहीं होने देंगे ऐ नबी इसकी हिफाजत हम फरमाएंगे ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वादा किया है मेरे भाइयों नबी के ज़माने से लगे आज तक 1438 साल बीत चुके गालिबन जब से ये कुरान दुनिया के अंदर आया हुआ है लोगों ने हर ज़माने के अंदर कुरान को मिटाने की कोशिशें की कुरान को मिटाने की नापाक साजिशें रची लेकिन आज तक मिटा नहीं पाए यहूदियों ने साजिशें रची मिटा नहीं पाए आज भी बहुत सारे लोगों ने कुरान पे एतराज़ करके कुरान के अंदर से आयतों को निकालने की बात कहीं निकाल नहीं पाए क्योंकि अल्लाह ने कहा है वह इन्ना लहू लहाफिज़ून हम इसकी प्रोटेक्शन फरमाएंगे तो ईमान ये है कि तो अल्लाह की किताबों पर ईमान लाओ हमें मानना होगा और ईमान यही नहीं किताब पर ईमान लाए किताब को ज़िंदगी में लाइए कुरान को पढ़िए पढ़ाइए मेरे भाइयों आज ये कुरान बड़ा मज़मूम हो चुका है हम इसको पढ़ने को तैयार नहीं है इस पर अमल करने को तैयार नहीं है इसकी तिलावत करने को तैयार नहीं है बल्कि एक पैगाम मैं देना चाहता था लोगों को वो मेरे जहन में आ गया रमज़ान का महीना आ रहा है हम कुरान को कैसे पढ़ें एक सिस्टम बनाइए अपना रमज़ान का महीना शुरू हुआ आपने फजर की नमाज़ पढ़ी सिर्फ चार सफ़े आप पढ़िए फजर की नमाज़ के बाद चार सफ़े आपने पढ़े उसके बाद ज़ुहर की नमाज में चार सफ़े पढ़िए आप आठ हो गए असर की नमाज के बाद चार सफ़े पढ़े आप बारह हो गए असर की नमाज मगरिब के बाद चार सफ़े पढ़े आप 16 सफ़े आपके हो गए ईशा की नमाज़ के बाद चार सफ़े पढ़ गए आप वक्त निकाल के 20 सफ़े आपके हो गए यानी एक पारा मुकम्मल आपका हो गया इस तरीके से आसानी के साथ में आप बग़ैर दिक्कत के बग़ैर मुसीबत के रमज़ान के महीने के अंदर मुकम्मल कुरान पढ़ सकते हैं बहुत अच्छे अंदाज़ के अंदर और ये बहुत अच्छा सिस्टम मैं समझता हूँ हर आदमी आसानी से अमल कर सकता है तो ईमान ये है कि तो अल्लाह की किताबों में ईमान ना और ईमान लाने का माना यह है कि उसके उस पर ज़िंदगी में अमल किया जाए वह रसूल ही ईमान ये है कि तो अल्लाह के रसूल पर ईमान लाए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुनिया के अंदर बेशुमार नबियों को भेजा तकरीबन 144,000 नबी दुनिया के अंदर आए अल्लाह ताला ने आदम से लगे मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक बेशुमार नबी भेजे और कुरान में अल्लाह ने कहा ऐ नबी हमने दुनिया के अंदर हर उम्मत में एक नबी को भेजा है और सबसे आखिर में हमने आपको भेजा है नबी ये हमारा ईमान और यकीन होना चाहिए कि दुनिया के अंदर इतने नबी आए अल्लाह ने भेजे अंतिम में आखिर में प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बना के भेजा अब क़यामत तक हर इंसान को अल्लाह के नबी को नबी मानना होगा नबी मानना पड़ेगा आपकी इताअत करनी होगी आपकी बात माननी पड़ेगी वही इंसान कामयाब होगा वही इंसान कामयाब होगा जिसने नबी की बात मानी और अल्लाह ने कह दिया दुनिया के अंदर कुरान के अंदर ऐ नबी जिसने दुनिया की ज़िंदगी के अंदर आपकी बात मानी आपकी इताअत की वो कामयाब हो जाएगा वो कामयाब हो गया और जिसने दुनिया की जीवन के अंदर दुनिया की ज़िंदगी के अंदर आपकी बात नहीं मानी आपकी इताअत नहीं कही मैं उसे जहन्नम के अंदर फेंक दूंगा जहन्नम में डाल दूंगा मेरे भाइयों ये यकीन होना चाहिए ईमान होना चाहिए अल्लाह ने इतने नबी दुनिया के अंदर भेजे मूसा भी आए ईसा अलैहिस्सलाम भी आए इब्राहिम भी आए यूसुफ भी आए
तमाम के तमाम नबी अपने अपने ज़माने के अंदर आए, लोगों ने इनको नबी माना, हमने भी नबी माना है, लेकिन आखिर में प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह को अल्लाह ताला ने सारी दुनिया के इंसानों के नबी बना के भेजा। अल्लाह ने इब्राहिम को भेजा, कौम के अंदर भेजा, मूसा को भेजा, बनी इसराइल के अंदर भेजा, ईसा को भेजा, ईसाइयों के अंदर भेजा, दाऊद को भेजा, ये कौम के अंदर भेजा। जब नबी को दुनिया में भेजने की बात आई, अल्लाह ने कुरान में ऐलान कर दिया, या अय्युहन नास, ऐ लोगो, इन्ना अरसलनाका, या अय्युहन नबी, ऐ नबी, इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा, हमने आपको दुनिया के अंदर डराने वाला, खुशखबरी सुनाने वाला बना के भेजा है, सिराज मुनीर बना के भेजा है। ऐ नबी, हमने आपको काफ़तन लिन्नास, सारी दुनिया के इंसानों के लिए नबी बना के भेजा है, ये अल्लाह ने कुरान में फरमा दिया। तो ये हमारा ईमान होना चाहिए कि आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और आपकी इताअत, आपकी पैरवी हर इंसान पर लाजिम और वाजिब और ज़रूरी है। पाँचवीं चीज़ ईमान ये है, वल यौम आखिर, आखिरत के दिन पर यकीन रखना है, क़यामत आएगी, हिसाब व किताब होगा। आप दुनिया को देखिए, आज कितनी ज़्यादतियाँ दुनिया में हो गई है। रूस ने यूक्रेन को तबाह किया हुआ है, मसला किया है, वो एक अलग है, इंसान इंसान पे जुल्म ढा रहा है, इंसान इंसान को मिटाने पे तुला हुआ है, जबकि इस्लाम के अंदर एक इंसान को दूसरे इंसान को सताना गुनाह कभी रहे बड़ा गुनाह है, बल्कि अगर कोई आदमी किसी को सताता है मारना बहुत दूर की बात है, अगर सताता है सिर्फ बस ज़बान से तकनीर देता है, अल्लाह के नबी ने फरमाया वो जहन्नम ही है, जहन्नम के अंदर जाएगा। वो हदीस जो मुफ्ती अहमद के अंदर मौजूद है, एक औरत नमाजी थी, परहेजगार थी, रोज़ेदार थी, सदका खैरात करती थी, ज़कात भी देती थी, लेकिन अपनी ज़बान से अपने पड़ोसी को तकलीफ पहुंचाती थी। अल्लाह के नबी से पूछा गया, या रसूलल्लाह, फना औरत नमाजी भी है, ज़कती भी है, ज़कात देने वाली भी है, सदका ख़याल भी करती है और रोज़े भी रखती है, क्या हुक्म है? आपने किया, लेकिन एक कमी है उसके अंदर, वो अपनी ज़बान से अपने पड़ोसी को तकलीफ पहुँचाती है। अल्लाह के नबी ने कहा, हिया फिन्नार, वो जहन्नमी है, वो जहन्नम के अंदर जाएगी। मारना बहुत दूर की बात है, सताने का हाल ये है, मारने का अंजाम क्या होगा? इंसान इंसान को सता रहा है, जुल्म हो गया, अदालत के दरवाजे खटखटाए, इंसाफ नहीं मिला। इंसाफ का आलम यह है मेरे भाइयों, अगर आज तुम हिंदुस्तान की कोर्टों का मुआयना करो, 3,18,00,000 केस पेंडिंग के अंदर पड़े हुए हिंदुस्तान के अंदर, ये अदालतों का हाल है, 3,18,00,000 केसेस पेंडिंग के अंदर पड़े हुए, इंसाफ नहीं मिल रहा है, लोग अपनी अपनी ज़मीनें बेच के अदालतों के चक्कर काट रहे हैं, अदालतों के चक्कर लगा रहे हैं, शायद इंसाफ मिल जाए। जज साहब, हमारा फैसला कर दीजिए। जज साहब, चक्कर काटते काटते कई साल हो चुके हैं, महीनों बीत गए हैं, कहा कि जबाना तबाना, तारीख पे तारीख मिल गई है, मकान भी गया, सब कुछ चला गया, सब कुछ ख़त्म हो गया, बचा कुछ नहीं, हुकूमत ने भी नहीं देखा, आत्महत्या करने दुनिया से चला गया। अल्लाह फरमाता है, मानी की यौमिद्दीन, बदने के दिन के हम मानी के, और लोगों जो दुनिया के अंदर नाइंसाफियाँ करते हो, ज़्यादती करते हो, किसी को सताते हो, परेशान करते हो, इंसाफ नहीं देते, क़यामत का दिन जो हमने बनाया है, ईमान ये है, वंग यौम आखिर, तो क़यामत के दिन पे यकीन रखें, आखिरत को माने तो उसका उसको तस्लीम करें। हमने क़यामत के दिन बनाया इसी नहीं है, जिन लोगों पे ज़्यादतियाँ हुई हैं, इंसाफ वहाँ देंगे हम उनको, मान क्यों दीन, वहाँ तो हमारी हुकूमत होगी, वहाँ तो हमारी बादशाहत होगी, हम देखेंगे जालिमों को वहाँ पे। आज भी हमारे शहरों के अंदर जो जिसको चाहता है मार दिया करता है, कैसी पेंडिंग में पड़े रहते हैं, कोई सुनवाई नहीं होती। मेरे भाइयों, याद रखना, जो इंसान दुनिया में किसी को सताता है।